मोस्टली मैंने टेक इंडस्ट्री में ज्यादा देखा है, फेलिंग इज ओके अगर एक दो अगर फेल हो जाओ, बट लर्निंग इज मोर इम्पॉर्टेंट. सो फेल, सो अगर दो ऑप्शन हो कि हाँ मैंने फेल नहीं होना, मैंने आसानी से काम करना है, और अगर दूसरा ऑप्शन है कि लर्निंग करनी है, तो दैट दिस इज ऑलवेज मोर इम्पॉर्टेंट. तो इट्स ओके अगर काम कभी कभी नहीं सही होता, लेकिन यू ऑलवेज हैव टू गो फॉर दोज बिगर चैलेंजेस, ताकि आप हमेशा आप सीख सको, राइट? तो ऑलवेज यू हैव टू पुश योर लिमिट अ बिट एवरी टाइम. अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आई एम योर होस्ट बीनेश आरजू, वेलकम टू करियर कैंप। आज हम बात करेंगे अरसलान अरशद से। ही इज़ अ सॉफ्टवेयर इंजीनियर एट गूगल, विच इज़ अ ड्रीम ऑफ एवरी सॉफ्टवेयर इंजीनियर और मोस्ट ऑफ द सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स हेयर इन पाकिस्तान एज वेल। और हम अभी आईटी से रिलेटेड और यू नो इवन एआई के हम सब्जेक्ट को छेड़ेंगे और कुछ इन चीज़ों के बारे में पूछेंगे एंड हाउ ही मेड इट टू द करंट पोजीशन ही इज़ एट, उसके बारे में पूछेंगे। लेट्स इनवाइट हिम, ये एक ऑनलाइन इंटरव्यू है, इसको हम स्टार्ट करते हैं। और आपको उम्मीद है कि ये बहुत अच्छा लगेगा इंटरव्यू, बिकॉज आई हैव बीन वेटिंग टू डू दिस इंटरव्यू फॉर अ लॉन्ग टाइम। सो लेट्स स्टार्ट इट। अस्सलाम वालेकुम अरसलान, क्या हाल है आपका? I'm good. वालेकुम सलाम. फर्स्ट ऑफ ऑल अरसलान, आई वुड लाइक टू थैंक यू फॉर एक्सेप्टिंग द इनवाइट, कि आप हमारी हेल्प कर रहे हैं अवेयर करने में स्टूडेंट्स को। और सिंस ये आजकल टेक्नोलॉजी की दुनिया है, और आप जिस तरह आप भी पाकिस्तान से पढ़ के गए हो एंड यू आर करंटली पोजिशनड एज अ सॉफ्टवेयर इंजीनियर एट गूगल, और आप जब यहाँ से पढ़ के गए हों और फिर आपने हांगकॉन्ग यूनिवर्सिटी ऑफ साइंस एंड इंजीनियर से बैचलर्स किया एंड यू गॉट टू नो मोर ऑप्शंस और आपको और एक्सपीरियंस आया एंड आपको पता चला क्या क्या करना है। सो हम उसी से थोड़े से जस्ट निकालेंगे और आपके एक्सपीरियंस वगैरह से जानना चाहेंगे कि भाई आपने क्या सीखा है एंड हाउ वुड यू लाइक टू यू नो व्हाट वुड यू लाइक टू एडवाइज अदर स्टूडेंट्स। तो फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक यू, और आपसे पहला क्वेश्चन भी हम यही करेंगे कि आप इस पोजिशन तक कैसे पहुँचे हो? Yes, that's it's been a very long journey. I'm originally from Lahore, so I spent I grew up in Pakistan, basically, right? Mm-hmm. And very, I guess it's not very common for people to Pakistan to actually end up working in these companies. So we have only like a very small number of Pakistanis in Google, unfortunately. Mm-hmm. I would love to see more, but I understand it's very difficult. So I think when I was in Pakistan, this was before my bachelor's, and I was always curious about the computers and technology. I was lucky that I got a computer very early in my age, and my dad got me one, and I started playing with it, started playing games on it, tried to modify the games so that I can get access to some of the paid features without actually paying. Then I my first like iPod, I remember that was in 2011 or 2010. I was in 10th grade back then, so I would try to play around with that as well, try to jailbreak it again, get access to things that I should not have, or at least you need to pay to get access. I'd try to do those things, and then in 11th, 12th grade, I would try to also, you know, just for fun, try to hack my friends' Facebook accounts. I would tell them I would not. हम उस पर बात पे आएंगे, आपने किन के अकाउंट हैक किए और फिर उनको लिंक भेजेंगे। It was very fun. I think that whole build kept on building my curiosity and interest into this more and more. But to be fair, I was not exposed to programming before I went to uni, so I had no idea what programming is, what coding is. So I just knew, okay, I like working with technology, I like working with computers. And then when I went to Hong Kong, that's when I really started learning about programming. I took computer science as my major, I started learning about it, and I really liked it. I realized that it's very logical, playing with numbers is also already something I liked, and dealing with computers. I don't mind sitting in front of a computer typing all day long. That's my favorite thing to do. So I didn't mind that. And eventually the interest kind of built on. And I think a part of the reason is also because I was surrounded by really amazing people. People in tech that were doing really amazing things. So I was kind of also inspired by them. And then when I graduated, I started working in it.
having an important work environment helped. So the interest gradually built in, and purely because of that, I didn't mind. It also came with a lot of hard work. I do remember, like, since I was not opposed to like spending a lot of time in this thing, I was trying to do more and more. I was trying to do a lot of side projects apart from the my main job. I was a lot of side projects. I would help out my friends in my in startups and things like that, and that gave me a lot of like extra skills that I didn't get from my main job. See, that I think contributed to my overall profile, and eventually ended up going to going for the big tech companies. So it kind of all slowly piled up. ओके नेक्स्ट क्वेश्चन इज कि आजकल आपको पता है आईटी का ज़माना है एंड एवरीवन इज़ हाइप्ड अबाउट यू नो आईटी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एंड टेक्नोलॉजी एंड व्हाट नॉट. सो मैं आपसे ये पूछूंगी कि मतलब अगर किसी भी बच्चे का जो भी आजकल स्टूडेंट्स हैं या जो अपने प्रोफेशन को अभी अभी स्टार्ट है उनका वो परसू कर रहे हैं तो ऐसी कौन सी चीज़ उनको ऐसा कोई कोर्स कर लेना चाहिए रिलेटेड टू आईटी बिकॉज एवरी फील्ड इज़ कनेक्टेड टू आई यू नो टेक्नोलॉजी नाउडेज़. तो कि जो उनको हेल्प आउट करे इन फ्यूचर और जो है उनका चाहे कोई भी प्रोफेशन है कोई भी उनका पैशन है सो व्हाट इज़ इट दैट यू सजेस्ट. So, yeah, that's a really good question, and you're right. A lot of people are getting interested in that field. But I want to, before I ex actually explain how to get into this, I want to make sure people have the right reasons. Oftentimes, people just go for the hype, right? And okay, some log ye kar rahe hain, I should do the same. And also the money. You Money, know, exactly. I was being yeah, Pakistan being the developing country, everyone you know wants some money, you Exactly. know. I completely understand. That's a big major motivator, and it should be. I guess money is eventually important as well. Exactly. Yeah, Because it's a big part of your life. people do want to have a comfortable lifestyle, especially in Pakistan when we all grew up in like struggling in financial environments, right? So that's important. But it's also important that whether you can be, but since a lot of people are doing it, it's Yeah, really of important to be course. good at it, right? I personally believe that no matter what you do, if you are good at that, you'll end up making money one way or the other. So it's more about having expertise in that field, regardless of which field you pick. And if you think you have the curiosity and the drive to become an expert in tech, by all means, do it, right? But if you don't think that you will be able to reach that level, then wait until or explore other things until you find that area where you have the drive and the motivation and the curiosity to go deep and become an expert. Because if once you become an expert of any field, you'll have enough money. I mean, if you go up out from tech, like people go in medical field, finance, fashion, or design, whatever. If you look at experts, they are all well off, right? It's purely whether you can reach the pinnacle of that field or not. So the hype, and you have these trends that come and go. Right now it's AI. When I was early in my career, crypto was a big thing. So a lot of people were going after crypto. AI is now future. I think VR, AR will also be part of the whole thing. So trends will keep coming and going, right? And this is something that you have to kind of isolate yourself. You need to position yourself that you are in a good position to kind of ride the next wave instead of chasing the wave. Like, more waves are going to come. It's much better to get ready for the next wave and position yourself in such a way that you're ready for the next wave instead of chasing every trend, because you may not catch it. By the time you get to that thing will be gone and something else will come in. Now, having said that, That's a really good advice. Yeah. yeah. Continue. Having said that, just coming back to your question about like how to really get into this, right? If that's what you're asking, like, well, how do people, what's the easiest way to get started, right? And that this is where I'm really, really proud of my field, technology, right? Because there's so many resources. People say that I'm in Pakistan and I will have less opportunities as compared to someone who's studying in U.S. or who studied from other top universities in the world. But I disagree with that, because most of the top courses of computer science are available for free for everyone. Like courses that are taught in MIT, courses that are taught in Harvard, courses that are taught in Oxford, Cambridge, all these prestigious universities, they are just available for free for everyone, right? All you need is an internet connection and a laptop, and you can get the same amount of Okay, knowledge. yeah. वही हर तरह के कोर्सेज अवेलेबल हैं,
ठीक है, तो ये एक लिमिटेशन ही होनी चाहिए क्योंकि क्वालिटी ठीक ऑफ है. हम्म. एजुकेशन उतनी अवेलेबल है. अब सेकेंडली आई थिंक जो एक और इम्पोर्टेंट चीज़ है, एक तो नॉलेज हासिल करना और दूसरा उसे अप्लाई करना, ये दोनों चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट. लर्निंग और एप्लीकेशन दोनों करोगे तो तभी आपकी स्किल बिल्डअप होगी, राइट? तो मैं लोगों को ये रिकमेंड करता हूँ कि एक तो ये कोर्सेज आ गए स्टार्ट स्टार्टिंग, एंड देन टेक की फील्ड में एक और अच्छी बात है कि वो कॉन्सेप्ट को अप्लाई करना बहुत बड़ा आसान है. लाइक आपको अच्छा. किसी चीज की जरूरत नहीं है, आपको बस एक लैपटॉप चाहिए, आप अपनी एप्लीकेशन खुद बना सकते हो, राइट? अगर कुछ भी कुछ अपने अपने आइडियाज हैं उन पे आप खुद काम कर सकते हो, आप किसी की जरूरत नहीं है. लाइक अब जैसे दूसरी फील्ड में, अब मैकेनिकल की फील्ड में अगर कोई बंदा कार बनाना चाहता है तो वो खुद नहीं बना सकता, वो उसे पार्ट्स चाहिए क्या, और उसे बहुत मशीनरी चाहिए. लेकिन टेक में ये लिमिटेशन नहीं है. लाइफ साइंस में अगर आपने कोई एक्सपेरिमेंट करना है तो आपको राइट मटेरियल चाहिए, राइट राइट केमिकल चाहिए, वो सारा सारा लिमिटेशन आप टेक में नहीं होती. तो टेक में वो टूल्स आपको अवेलेबल हैं सारे, तो आप खुद एक्सपेरिमेंट बड़ी जल्दी कर सकते हो, ना कि सिर्फ अपनी एप्लीकेशन में बल्कि आप दूसरों की. हमारे ओपन सोर्स प्रोजेक्ट्स होते हैं और ये एक बहुत इंपॉर्टेंट काम है. आई थिंक पाकिस्तान में बहुत कम लोग ये करते हैं. ओपन प्रोजेक्ट्स का मतलब है कि कोड ओपनली अवेलेबल होता है, जहां पे आप जाके अपना अपनी कॉन्ट्रीब्यूशन कर सकते हो, आप उस कोड को चेंज कर सकते हो. अब ये कोड गूगल, फेसबुक, माइक्रोसॉफ्ट सब अच्छा. कंपनीज के प्रोजेक्ट्स हैं ये, एंड आप जाके उनमें चेंजेस कर सकते हो, उस कोड को बेहतर कर सकते हो. एंड व्हेन यू डू दैट आपकी लर्निंग बहुत ज्यादा इंप्रूव हो जाती है, क्योंकि वो ऑलरेडी बड़ा हाई क्वालिटी प्रोजेक्ट्स होते हैं. और जब आप करते हो तो एक तो आप, हाँ, आपको पैसे नहीं मिलेंगे उसके, लेकिन आपकी स्किल्स बहुत जल्दी डेवलप हो जाएगी. और आप रिकग्नाइज होते हो ये करने से? ओके. यस, ठीक बिल्कुल है बिल्कुल, डेफिनेटली. ठीक है ठीक है. मतलब आपको पैसे नहीं मिलेंगे इस चीज़ के, लेकिन आप रिकग्नाइज भी हो जाते हो और आपको एक्सपीरियंस मिलता है, एंड यू गेट रिकग्नाइज ग्लोबली, राइट? बिल्कुल ऐसा ही है. तो ये अब बेसिक यही था कि अब आई थिंक काफी एक बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर बन जाता है जब आप एप्लीकेशन सबमिट करते हो, अप्लाई करते हो बड़ी बड़ी कंपनीज में. वो देखते हैं, अच्छा, इसने ऑलरेडी गूगल के प्रोजेक्ट्स में काम किया, गूगल के ओपन सोर्स प्रोजेक्ट में काम किया हुआ है, इसने ऑलरेडी फेसबुक के ओपन सोर्स प्रोजेक्ट में काम किया हुआ है, तो ये तो ऑलरेडी बहुत अच्छी बात है. और ये मैंने भी अपनी यूनिवर्सिटी लाइफ में किया था, और किसी ने मुझे एडवाइस दी थी करने के लिए, और मैंने किया, और इससे लर्निंग भी बहुत ज्यादा हुई. और आई थिंक उस पे आप अपनी सीवी पे डाल सकते हो कि अच्छा, आपने इन प्रोजेक्ट्स में कंट्रीब्यूट किया है, और ये आपके प्रोफाइल पे बड़ा अच्छा लगता एक और चीज़, मतलब कि आजकल जैसे अभी आपने भी कहा है कि इन्फॉर्मेशन इज़ एवरीवेयर, लाइक एवरीवन हैज़ एक्सेस टू इट, और बल्कि बहुत ज़्यादा है. इट्स हार्ड टू फिल्टर कि विच वन इज़ हेल्पफुल फॉर यू एंड विच वन इज़ नॉट. तो ये वाली चीज़ जो है कि आप इन्फॉर्मेशन तो ले रहे हो लेकिन उसको इम्प्लीमेंट नहीं आप कर रहे हो. सो इम्प्लीमेंटेशन, मतलब बच्चों को किस तरह से कन्विंस किया जाए, उनको किस तरह बताया जाए, और इस फील्ड में भी वो कितना ज़रूरी होता है कि आप इन्फॉर्मेशन ले रहे हो, आप सीख रहे हो, कोई चीज़ सीख रहे हो, और फिर आप उसको इम्प्लीमेंट करो. इसके बारे में आप क्या कहोगे? नहीं, ये वाकई बहुत सवाल है कि हम काफी कुछ सीखते हैं हम, लेकिन हम जब तक अप्लाई नहीं करते और ब्रेन में वो यस रिटेन बिल्कुल. भी नहीं होता, वो हम भूल जाते हैं चीजें. इफ ठीक. जब तक आप अप्लाई नहीं करते, उसका फायदा भी, नॉलेज का तभी फायदा है जब आप उसको इस्तेमाल कर सको. उस नॉलेज जो आपने कभी इस्तेमाल नहीं की, उसका फायदा या इस्तेमाल करने की अपॉर्चुनिटी. दिस इज द डिफरेंस बिटवीन नॉलेज एंड इन्फॉर्मेशन, राइट? एग्जैक्टली एग्जैक्टली एग्जैक्टली. इन्फॉर्मेशन यू टेक इन एंड नॉलेज इज समथिंग यू कैन अप्लाई विद एज वेल. ट्रू. तो अब इसमें आई थिंक एक स्ट्रैटेजी है कि यू डू गोल ड्रिवन लर्निंग, कि आप पहले गोल डिफाइन कर दो कि आप करना क्या चाहते हो. अब फॉर एग्जांपल, मैंने डिसाइड किया कि मैंने एक वेबसाइट बनानी है अपने एक प्रोजेक्ट के लिए, या फिर मैंने इस तरह का एक सॉफ्टवेयर बनाना है, ठीक है, मेरे थे. अब दैट आपने गोल डिफाइन कर दिया, अब उससे आप बैक ट्रैक करते हो कि अच्छा, ये बनाने के लिए मुझे क्या क्या स्किल्स चाहिए और क्या क्या नॉलेज चाहिए. तो आप बड़े नैरो स्कोप लोके वही चीज सीखते हो. आई मीन ओके, शुरू में शायद आपको थोड़ा सा जनरल सीखना पड़ता है. आई थिंक यूनिवर्सिटी के पहले एक दो साल जनरल चीजें पता चल जाती हैं, उसके बाद यू कैन स्टार्ट डूइंग दिस कि गोल ड्रिवन लर्निंग. आप पहले गोल डिफाइन करो कि आप क्या करना चाहते हो, और उसके फिर उससे बैक ट्रैक करो, एंड फिर आप फिगर आउट करो कि अच्छा, मैं क्या क्या सीखना है, मुझे क्या क्या टेक्नोलॉजी सीखनी है, क्या क्या स्किल सीखनी है, ताकि मैं ये चीज बना सकूं या ये चीज बना के लॉन्च कर सकूं, या फिर मैं इस तरह की टेक्नोलॉजी पे काम कर सकूं, जो भी है, इस प्रोजेक्ट पे कॉन्ट्रीब्यूशन हो गया. फॉर एग्जांपल, आप कह के, अच्छा, मैंने इस कंपनी में अप्लाई करना है, इसमें भी जॉब चाहिए मुझे, तो आप देखो कि उसकी क्या रिक्वायरमेंट्स हैं, एंड देन यू बैक ट्रैक दैट. उन्होंने इस तरह का
किस तरह एक्सपीरियंस चाहिए, देन यू ट्राई क्रिएटिंग दोज एक्सपीरियंसेस, यू जॉब अप्लाई कर सकते हो. तो एंड दैट्स आल्सो द फास्टेस्ट वे टू अचीव दैट गोल. इससे बेहतर कि आप 1,000 चीजें सीख लो, उनमें से एक ही चीज है, दो चीजें आप इस्तेमाल करके आप वो अपना गोल अचीव ये करो. तो बहुत पहले ही अच्छी गोल टिप डिफाइन है कि करो. आप पहले गोल डिफाइन करो और फिर आप उसके स्टेप्स भी डिफाइन करो, कि मतलब आप नॉर्मली हमें गोल पता होता है लेकिन हम स्टेप्स को डिफाइन नहीं करते हैं कि जो इस गोल तक लेके जाएंगे. सो दैट्स अ वेरी हेल्पफुल एडवाइस. और एक और चीज़ अगर मैं आपसे पूछूँ कि मतलब फॉर दोज हु कैन नॉट यू नो अफोर्ड दैट मच फाइनेंशियली, और अगर वो इस तरह बाहर जाना चाह रहे हैं या वो अपनी अपॉर्चुनिटीज़ देखना चाह रहे हैं, सो आर दे इनफ अपॉर्चुनिटीज़ के वो जहाँ जाके सीख भी लें या स्कॉलरशिप्स पर जाके पढ़ लें और या फिर काम कर लें एंड पेड उनके पास चीज़ें या अपॉर्चुनिटीज़ हों, तो आर देर इनफ अपॉर्चुनिटीज़ है इन पाकिस्तान और अब्रॉड लाइक फॉर दोज स्टूडेंट्स हु आर रियली हार्ड वर्किंग एंड हैव इनफ इंटरेस्ट और वो पैशन भी है बट दे डोंट हैव फाइनेंशियल इन्वेस्टमेंट्स? अभी कहने का मतलब है कि जो अर्ली स्टेज पे करियर के अर्ली स्टेज पे हैं लोग पाकिस्तान में, उनके लिए या यस, स्टूडेंट्स के लिए? स्टूडेंट्स के लिए बेसिकली. मतलब अगर इस आप कंपैरिजन में देखो कि पाकिस्तान से ज़्यादा एडवांस लेवल पे स्टडीज़ जो है वो बाहर हो रही हैं, और अगर बाहर कोई लाइक अप्लाई करना चाह रहे हैं और बाहर का आप यूनिवर्सिटी से पढ़ना चाह रहे हो या कॉलेज से पढ़ना चाह रहे हो, सो ऐसी अपॉर्चुनिटीज़ हैं बाहर, या फिर वो सिर्फ ऑनलाइन कोर्सेज आई लेने और थिंक दैट इज़ ऑल्सो यस. तो इनफ? दो ट्रैक्स हैं. आई थिंक अगर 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 आपको एक कुछ यूनिवर्सिटी स्कॉलरशिप ऑफर करती ठीक है, राइट, है, तो ठीक है. अब उनके लिए जाहिर बात है पाकिस्तान में जो मेजर रीजन है लोग बाहर नहीं पढ़ना जा सकते वो यही होता है कि फाइनेंसेस, यस. इट्स वेरी एक्सपेंसिव, राइट. तो फिर लाइक अगर कंसिस्टेंटली अच्छे ग्रेड्स हैं, लाइक फॉर एग्जाम्पल मैं, मेरे कई दोस्त, हम लोग स्कॉलरशिप पे पढ़ने गए थे पाकिस्तान से बाहर, राइट. तो हमारी फैमिली की भी फाइनेंशियल इतने स्ट्रॉन्ग नहीं थे, लेकिन मैं जब हांगकॉन्ग गया टू लुक फॉर दैट, लेकिन इन केस दैट डजंट वर्क आउट, ठीक है, आई नो वो बहुत कम अपॉर्चुनिटीज होती है स्कॉलरशिप वाली. आई थिंक जनरली कंप्यूटर साइंस में खास तौर पे, एज अ सेड, कि आपको आपके कोर्सेज ऐसे मिल जाते हैं जो कि सही. आप लोग डिजिटली स्टडी कर सको, रिमोटली स्टडी कर सको, ठीक है, एंड देन जॉब अपॉर्चुनिटीज भी रिमोटली मिल जाती हैं. तो आप बाहर बाहर पढ़ने के दो बेनिफिट होते हैं, एक तो आप अच्छे कोर्सेज कर सकते हो और आपको जॉब अपॉर्चुनिटीज मिल जाती हैं. अब ये दोनों चीजें कुछ हद का इस फील्ड में खास तौर पर रिमोट हो गई, ओके, तो यस, करेक्ट. दैट्स इमेंसली बेनिफिशियल. अब और स्पेशली इस वजह से पाकिस्तान के लोगों को और बेनिफिट मिलता है. लाइक फॉर एग्जाम्पल कंपनीज के लिए एक्चुअली अगर वो रिमोटली हायर कर रही हैं तो उनके लिए ज्यादा प्रेफरेबल होता है कि वो ऐसी जगह से हायर करें जहां पर लिविंग कॉस्ट कम हो. अब पाकिस्तान में कंपेयर टू अदर अदर कंट्रीज लिविंग कॉस्ट कम है, बिल्कुल. राइट. तो इसलिए पाकिस्तान से ज्यादा अपॉर्चुनिटीज मिल जाती हैं. तो कंपनीज की भी कोशिश होती है कि वो डेवलपिंग इकोनॉमी से हायर करें, क्योंकि उनकी लिविंग कॉस्ट कम होगी तो उन्हें सैलरी सैलरी रिलेटिवली कम देनी पड़ेगी, लेकिन पाकिस्तान के लिहाज से स्टिल वेरी कंपेटिटिव सैलरी. तो दैट दिस होल डायनामिक ऑफ रिमोट लर्निंग एंड रिमोट वर्क, ये दोनों से बड़ा सही काम करता है. और मैंने मैंने देखा है पाकिस्तान में अब स्पेशली इन द लास्ट 3-4 ईयर्स में देखिए कि स्टूडेंट्स अपने फर्स्ट या सेकेंड ईयर से ऑलरेडी वो कुछ ना कुछ रिमोट जॉब्स ढूंढ लेते हैं, और वो ऑलरेडी, और ये ऑलरेडी हो रहा है, कई स्टूडेंट्स ऑलरेडी सेकेंड थर्ड ईयर में रिमोट जॉब्स कर रहे हैं और अपने आप को सस्टेन कर लेते हैं. कई दफा अपनी अपनी फीस मैनेज करने के बाद उनके पास पैसे बच जाते हैं वो फैमिली को भी सपोर्ट कर सके. तो दैट्स सही. इवन तो वो ऑलरेडी लाइक सेकेंड थर्ड ईयर से अपनी फैमिली को सपोर्ट करना शुरू कर देते हैं. दैट्स वेरी इंपावरिंग, और स्पेशली खास तौर पे वुमेन इन पाकिस्तान, बिकॉज आई नो कि हमारे कल्चर में ये थोड़ा सा मुश्किल होता है कि लड़कियां शायद हर दफा बाहर नहीं जा सकती काम करने के लिए, राइट. तो लाहौर में शायद, लाहौर बड़े बड़े शहरों में शायद आसान हो गया है, लेकिन काफी और शहरों में अभी भी बहुत मुश्किल है. अभी भी है तो या उनके लिए दिस इज इवन बेनिफिशियल, क्योंकि दे जस्ट नीड टू गेट एक्सेस टू अ लैपटॉप एट होम एंड दे कैन एक्चुअली स्टार्ट जनरेटिंग रेवेन्यू एंड स्टार्ट सपोर्टिंग देयर फैमिलीज एंड और देमसेल्फ्स थ्रू दिस, राइट. तो थ्रू दिस रिमोट जॉब्स देयर एक्सट्रीमली बेनिफिशियल. अच्छा, एक और चीज़ मैं आपसे पर्सनल एडवाइस लेना चाहूँगी लाइक आपके एक्सपीरियंस से, कि आप अगर कहीं पे भी काम कर रहे हो एंड यू आर वर्किंग एट अ कंपनी, तो ऐसी कौन सी चीज़ है कि आप मतलब यू स्टे ऑन टॉप ऑफ इट, लाइक आपको रिकग्निशन मिलती रहेगी और आप इम्प्रूवमेंट की तरफ जाते हो और डेवलपमेंट के ऊपर आपके काम के ऊपर आपको रिकग्नाइज किया जाता है और मतलब आप स्टक नहीं होते हो एक जगह पे या एक पोजीशन पे, तो मतलब ऐसी कौन सी चीज़ है जो की जा सकती है और ऐसी कौन सी एडवाइस है जो आप दोगे?
देता हूँ, जब व्हेन आई ज्वाइन गूगल, तो आप, और ये आई थिंक डिफरेंट फेजेस ऑफ लाइफ में होता है कि जब आप एक बड़ी कंपेटिटिव और बड़ी एक ऐसी इन्वायरमेंट में हो जहाँ पे एवरीवन अराउंड यू इज वेरी स्मार्ट और सब बड़े काबिल हैं, बिल्कुल तो आपको थोड़ा इंफीरियर महसूस होना शुरू हो जाता है. आपको लगता है कि अच्छा यार मैं तुक्के से आ गया इधर, आई डोंट बिलोंग हियर, एवरीवन हियर इज जस्ट बहुत एवरीवन इज, बिल्कुल तो आप खुद इंफीरियर कॉन्फिडेंस कम हो जाता है. एंड देन एक एक्टिव मेथड्स, उस तो एक्टिवली आपको काम करना पड़ता है टू स्टे ऑन टॉप एंड स्टे कॉन्फिडेंट. एंड आपको जो, अब जारी बात है, अगर आप एक बड़ी कंपेटिटिव प्लेस में हो तो एक्सपेक्टेशंस भी आपसे हाई होती हैं, तो यू ऑल्सो नीड टू परफॉर्म एट दैट लेवल. आप एक ग्रोथ आपको कंटिन्यूस दिखानी पड़ती है, तो दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट. अब इसकी कुछ चीजें हैं खासतौर पे, आई थिंक एक तो खासतौर पे टेक में, आई थिंक बाकी फील्ड में भी वैलिड है, टेक में एक माइंडसेट होना चाहिए कंटिन्यूस लर्निंग का, राइट? और ये सिर्फ आपको आपको दो तरह और दो एस्पेक्ट्स हैं इसके. एक तो है कि अगर आप जो काम कर रहे हो उसमें आप काफी, उसमें आप फोकस करो कि आप उसको ऐसे काम करो जो कि मुश्किल हो, जो आपने पहले ना किया हो, रिपेटिटिव काम बिल्कुल ना करो, राइट? तो आपने मुश्किल प्रोजेक्ट की तरफ को जाना है. अब ठीक है, मुश्किल प्रोजेक्ट में आपको, आप जारी बात है, इट विल बी मोर पेनफुल, स्लो होगा काम, लेकिन उसमें लर्निंग ज्यादा होगी. तो आई थिंक उस पर फोकस करना है. आई थिंक मोस्टली मोस्टली मैंने टेक इंडस्ट्री में ज्यादा देखा है, फेलिंग इज ओके, अगर एक दो अगर फेल हो जाओ, बट लर्निंग इज मोर इम्पोर्टेंट. सो फेल, सो अगर दो ऑप्शन हो कि हाँ मैंने फेल नहीं होना, मैंने आसानी से काम करना है, और अगर दूसरा ऑप्शन है कि लर्निंग करनी है, तो दैट दिस इज ऑलवेज मोर इम्पोर्टेंट. तो इट्स ओके अगर काम कभी कभी नहीं सही होता, लेकिन यू ऑलवेज हैव टू गो फॉर दोज बिगर चैलेंजेस, ताकि आप हमेशा आप सीख सको, राइट? तो ऑलवेज यू हैव टू पुश योर लिमिट अ बिट एवरी टाइम. तो ये आपको बड़ा कॉन्शियसली करना पड़ता है, क्योंकि बाय डिफॉल्ट शायद आपको ऐसी अपॉर्चुनिटीज ना मिले. इसमें आपको अपने मैनेजर से बात करके, अपने टीम मेंबर से बात करके, ओके यार आजकल क्या सबसे बड़ा है टीम में क्या मसले आ रहे हैं, लेट मी गो एंड सॉल्व दिट, इवन इफ इट्स अबव योर लेवल, राइट? ट्राई टू गो एंड सॉल्व. और सेकेंड एस्पेक्ट इसमें ये है कि आप इवन आउटसाइड योर वर्क यू हैव टू लर्न. वो आपकी लर्निंग आपकी कंटिन्यूस होनी चाहिए. फॉर एग्जाम्पल, आई ट्राई टू मेक अ हैबिट ऑफ अराउंड 30 to 40 minutes आफ्टर वर्क आई डू रीड रीड एंड लर्न अबाउट न्यू थिंग्स. तो वो एक जरूर एक हैबिट बन जाती है. इससे आपको पता चलता है क्या इंडस्ट्री में क्या हो रहा है, व्हाट्स लेटेस्ट अपकमिंग थिंग्स, और क्या चीजें काम करती हैं, क्या चीजें कौन सी कंपनीज इस्तेमाल करती हैं. लॉट्स ऑफ, इट कैन कम फ्रॉम न्यूज, इट कैन कम फ्रॉम बुक्स, जो भी है. तो आप ये साथ साथ पढ़ते रहते हो, साथ साथ हैबिट बनाते रहते हो कंटिन्यूस लर्निंग की. तो ये तो एक टेक्निकल पार्ट हो गया, राइट? लेकिन इसके अलावा आई थिंक काफी लोग हैं जो कि सिर्फ इसी पे फोकस करते हैं कि अच्छा ठीक है मैंने टेक्निकल फोकस करना है. लेकिन जैसे आप एक ऑर्गेनाइजेशन में ग्रो करते हो और आप एक सीनियर लेवल पे जाते हो, तो कम्युनिकेशन स्किल्स और कोलैबोरेशन स्किल्स बहुत जरूरी हो जाती हैं. तो इसमें क्लैरिटी लाना, कम्युनिकेट करना, और ऑल्सो जस्ट एक किस्म से अपने स्किल को एक किस्म से सेल करना, लाइक पीपल शुड नो कि हाँ दिस पर्सन इज रिलायबल, दिस पर्सन कैन मेक गुड डिसीजंस. दिस विल ओनली हैपन इफ यू, पहले तो इफ यू डू इट अगेन एंड अगेन, बिल्कुल एंड वो आल्सो शो करना होता है आपने, हाँ इफ यू जी कैन शोकेस योर स्किल्स. सो यू हैव टू लाइक यू टू शोकेस योर स्किल्स, यू हैव टू सेल योरसेल्फ इवेंचुअली. अब बिल्कुल ये दिस सेलिंग डजंट कम फ्रॉम बता के नहीं, अगर ये शो कर दिखा के करना होता है. सो शो योर स्किल्स इंसटेड ऑफ टेलिंग इट, दैट्स वे मोर पावरफुल. लेकिन ये टू नॉट इवन टू शोकेस योर स्किल्स यू नीड टू बी गुड इन कम्युनिकेशन. आपको मल्टीपल लोगों से कोलैबोरेट करना आना चाहिए, हाउ टू लेवरेज पीपल अराउंड यू, हाउ टू लेवरेज अदर अदर पीपल हु हैव द सिमिलर स्किल्स और डिफरेंट स्किल्स देन यू. तो इस तरह का करके दैट्स दीज आर ऑल्सो समथिंग टू फोकस ऑन जैसे आपका करियर आगे इम्प्रूव आप सीख. दिस इज़ वेरी इम्पॉर्टेंट, और हमने इसके ऊपर पहले भी काफ़ी बात की है कि एक हम रियल एस्टेट एजेंट से कर रहे थे इंटरव्यू, कि सॉफ्ट स्किल्स जो हैं, मतलब ही कुड नॉट एम्फसाइज मोर कि सॉफ्ट स्किल्स जो हैं उनकी वैल्यू बहुत ज़्यादा है. आपके जो कम्युनिकेशन स्किल्स भी हैं, उसमें प्रेजेंटेशन है, दे प्ले अ ह्यूज रोल इन योर प्रोफेशन. और एंड नाउ लिसनिंग टू यू, के मतलब IT जिसको हम समझते हैं कि रिमोट जॉब है, आप बस कंप्यूटर पर बैठे हो और काम कर रहे हो, सो उसमें भी जब आप ये बात दोबारा कर रहे हो कि सॉफ्ट स्किल्स इन आई इवन नेसेसरी इन दैट पर्टिकुलर फील्ड, तो मतलब इससे ज़्यादा हम क्या, मतलब कैसे बताएं बच्चों को, तो ये दिस इज़ वेरी हेल्पफुल.
और यहाँ पाकिस्तान में आई नो यू कैन रिलेट टू कि हम इन चीज़ों को बिल्कुल इग्नोर कर देते हैं, या फिर एक सब्जेक्ट या एक मतलब हम एक उस पर फोकस कर लेते हैं कि हमने ये बनना है वो बनना है, तो मेजोरिटी को तो इवन मीनिंग भी ही पता सॉफ्ट स्किल्स का. सो मतलब दिस इज़, आप मुझे बताएं कि मतलब इससे आगे अगर मैं फर्दर आपसे ये पूछूं कि मतलब हम एक काउंसलर से भी बात कर रहे थे अभी कुछ दिन पहले जब उनसे इंटरव्यू किया है, तो वो ही वाज लाइक कि आप जब पढ़े होते यू शुड सोली फोकस ऑन योर स्टडीज़ और प्रोफेशनली आपको काम नहीं करना चाहिए, ठीक है. तो अभी जैसे लेकिन हम आपसे बात कर रहे थे तो आप ये भी कह रहे हो कि मतलब बहुत से बच्चे हैं जो कि सेकेंड थर्ड ईयर के बाद जो है वो प्रोफेशनली अपना थोड़ा बहुत एक्सपीरियंस लेना शुरू कर देते हैं. सो व्हाट शुड दे डू एक्चुअली, आप क्या कहते हो कि मतलब इनको सोली स्टडी करना चाहिए या फिर आपको साथ साथ काम भी करना चाहिए? नहीं, ये बड़ा अच्छा, और मैंने नजरिए भी सुना हुआ है, इसको मैं थोड़ा सा ट्वीक करता हूँ. मैं कहता हूँ कि स्टूडेंट्स या फिर जो वो लोग जो कि अपने करियर के अर्ली स्टेज में हैं, उन्हें लर्निंग पे फोकस करना चाहिए. नाउ स्टडीइंग इज वन वे ऑफ लर्निंग 100% एंड इट्स वन ऑफ द प्राइमरी वेज ऑफ लर्निंग, राइट. तो एंड पीपल जो लोग काम कर रहे हैं वो कंडीशन ये होती है कि अगर आप उसमें सीख रहे हो, अगर नहीं सीख रहे तो डेफिनेटली डोंट डू इट. दो ही कंडीशन होती है जिसमें पाकिस्तान में स्टूडेंट्स को काम करना चाहिए, या फिर एक है कि अगर फाइनेंशियल कंस्ट्रेंट्स बहुत ज्यादा हैं और उन्हें अपनी एजुकेशन सपोर्ट करनी है तो देन, और सेकंड तभी कि अगर वो उसमें सीख रहे हैं. और कभी हमारी ये फील ऐसी है कि वो ही ना कि आपको एप्लीकेशन भी काफी ज्यादा जरूरी है. थ्योरी जो कि आप स्टडीज में मिलती है लेकिन एप्लीकेशन भी जरूरी है और लर्निंग आपकी दोनों जगह से हो रही है. तो इसलिए जो भी स्टूडेंट्स हैं जो मैंने जैसे बताया कि वो फर्स्ट से सेकंड ईयर में काम कर रहे हैं, तो उनके लिए बहुत जरूरी है कि वो बड़े पर्टिकुलर रहें, वही काम करें जिसमें उनकी लर्निंग हो रही है. और अगर रिपेटिटिव काम हो रहा है और अगर काम में लर्निंग नहीं हो रही, बस वो ग्रंट वर्क है, तो फिर अगर फाइनेंशियल कंस्ट्रेंट्स भी नहीं है तो फिर वो नहीं कर. तो या लर्निंग इज द कीवर्ड है. ऑलराइट, थैंक यू सो मच. ये इतना अच्छा पॉइंट था कि जो पढ़ाई है वो एक तरीका है सीखने का, और जब आप और भी बड़े तरीके हैं सीखने के और हमें नहीं ये मतलब रिकग्नाइज नहीं कर पाते हैं. ये पहले बहुत होता था कि जो बच्चे होते थे अम्मा बाबा के साथ जो थे, आप मतलब जाते हो और आप सीखते हो कि उस प्रोफेशन को आपने बेशक फॉलो नहीं करना. हमें पता है कि हर बच्चा डिफरेंट होता है, ठीक है, डिफरेंटली एबल्ड और डिफरेंटली केपेबल होता है. सो आप किसी को फोर्स तो नहीं कर सकते हो प्रोफेशन के लिए. लेकिन जो पहले ट्रेंड था कि अभी तो बाहर अभी भी है कि आपके जो स्कूल्स हैं उसमें आपका प्रोफेशनल डे होता है और आप उनके ऑफिस में जाते हो पेरेंट्स के साथ और वो जो भी कर रहे होते हैं और वो पूरा एक्सपीरियंस करते हैं, उनके साथ वो दिन गुजारते हैं और उनको पता चलता है कि अच्छा हाउ इट वर्क्स प्रोफेशनली इन द प्रोफेशनल वर्ल्ड. यहाँ पर तो ये चीज़ बिल्कुल ख़त्म हो गई है कि बल्कि डरने लग गए हैं लोग कि मतलब माँ बाप भी कहते हैं कि नहीं इस चीज़ में तुम आओगे तो क्या सीखोगे, कुछ भी नहीं करना. मतलब डर गए हैं लोग कि हाँ हमारा प्रोफेशन मत फॉलो करें. ठीक है, आप ना प्रोफेशनली आप ना उसको फॉलो करो, लेकिन एटलीस्ट वो प्रोफेशनल एक्सपीरियंस वो चीज़ डजंट इट गिव यू सम बेनिफिट? मतलब आप क्या कहोगे? नो डेफिनेटली, आई थिंक देयर इज अब जिंदगी में इन ऑर्डर टू लाइक हैव अ गुड करियर सक्सेसफुल लाइफ अब वो कई स्किल्स चाहिए होते हैं, राइट. आई मीन इसमें स्किल नेगोशिएशन स्किल्स आ जाते हैं, सेल्स स्किल्स आ जाते हैं, लाइक उनको नेगोशिएट करना रहता है और आपको क्या अगर आपने इवेंचुअली अपना बिजनेस करना है तो वो एक एक कारोबार कैसे काम करता है, लाइक दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट एज वेल. तो अगर एंड अगेन हार्डकोर टेक्निकल स्किल्स अगेन जस्ट पार्ट ऑफ इट, राइट. तो बाकी और भी काफी चीजें हैं, तो ये स्किल्स आपको काम करके ही सीखती हैं. जब आप काम करते हो, अगर आप कस्टमर फेसिंग रोल है तो आपको उनको या तो सेल्स करनी पड़ी और नेगोशिएशन भी करनी पड़ी होगी. तो वो स्किल्स हम कभी भी ये, और ये चीजें स्कूल में भी नहीं सिखाई जाती, राइट. तो हमारे आजकल स्कूल के स्किल्स ये बिल्कुल नहीं सिखाते, तो इसलिए ये इंपॉर्टेंट है कि हम ये अब ये चीजें अनफॉर्चुनेट काफी बाहर की यूनिवर्सिटीज है जिनमें भी ये काफी फोकस होता है कि शुरू में ये सिखा दिया जाता है, लेकिन पाकिस्तान में अभी तक नहीं है, तो इसलिए हमें वो ऑन द जॉब ही सीखनी पड़ रही होती है. तो इसलिए ऐसा है कि और इट्स वेरी नॉर्मल कि अगर आप जब लोग शुरू से काम करते हैं, लेकिन उनका काम करने का ये कि माइंडसेट ही होना चाहिए. इट्स अबाउट माइंडसेट है कि अगर वो लर्निंग के एस्पेक्ट से कर रहे हैं, अच्छा है, हमें सीखना है, मुझे बेहतर नेगोशिएटर बनना है, मुझे बेहतर सेल्स पर्सन बनना है, राइट, मुझे बेहतर मैनेजर बनना है. अब एक मैनेजर बनने के लिए भी कोई एक बंदा है वो मैनेज कर रहा है
कुछ लोगों को, तो दैट्स ऑल्सो लाइक अ वेरी इट्स अ वेरी डिफ हार्ड स्किल समझना कैसे. इट्स इट्स नॉट अबाउट ह्यूमन अंडरस्टैंडिंग ह्यूमन इमोशंस एज वेल. तो ये सारे स्किल्स आपको प्रैक्टिस करके ही आते हैं. तो आई थिंक इट्स वेरी वैल्यूबल, बट इट्स अबाउट बट कीपिंग इन माइंड कि आपका माइंडसेट हो कि हाँ मैं साथ साथ सीख रहा हूँ. लाइक मैं शाम में और दिन को यूनिवर्सिटी जाता हूँ, शाम को मैं काम करता हूँ फैमिली के साथ या दोस्तों के साथ या अपना इंडिविजुअली, लेकिन इसमें मेरी ये लर्निंग हो रही है.